अस्सलामुअलैकुम दोस्तों, मैं हूँ आमिर महमूद और आप देख रहे हैं महमूद इलेक्ट्रिक यूट्यूब चैनल। प्यारे दोस्तों, आज की वीडियो में मैं आपको बताऊंगा कि एलईडी बल्ब को कैसे रिपेयर किया जाता है। और इसको हम एलईडी बल्ब को खोलते हैं, फिर चेक करते हैं कि इसमें क्या मसला है। दोस्तों, अक्सर एलईडी बल्ब में ज़्यादातर प्रॉब्लम जो है ना वो चिप के अंदर आ जाती है, जो चिप लगाए होते हैं। अगर आप इसको नज़दीक से देखें तो एक एलईडी जो है ना इस पे एक धब्बा सा निशान है। तो इसका मतलब ये है कि ये जो एलईडी है ये ख़राब है, क्योंकि इसकी कनेक्शन जो है ना वो सीरीज़ में होती है। एक भी एलईडी अगर ख़राब हो जाए तो सारा चिप जो है ना काम नहीं करता। लिहाजा इसको हम अभी नया चिप लगा के फिर अब हम इसकी जो चिप जो ख़राब है इसको हम निकालते हैं। इसके नीचे गम लगा होता है, थोड़ा सा सख्त होता है, आप नीचे से किसी चीज़ से इसको हटाना है। कनेक्शन हर लेज़र को लगाने के वक्त इसके नीचे जो गम लगा होता है इसको अच्छी तरह से साफ़ करके इससे हटाना है, ताकि चिप और ये जो हीट सिंक है इसके दरमियान कोई फासला ना रहे। तो अगर आप नहीं हटाएंगे, इसके ऊपर आप लगाएंगे तो फिर ये गर्म हो जाएगा, आपका जो चिप है वो जल्दी ख़राब हो जाए। ये इसके ऊपर जो है ना गम हम लगाएंगे, जिससे एलईडी की चिप के अंदर मजबूती आ जाए, ताकि ये चिप जो है ना हिल ना जाए। मेरे पास 12 वाट की एलईडी चिप पड़े हैं, मैं आप लोगों को दिखाऊंगा। मैं ये लगाता हूँ, ये उसकी का ये देखो दोस्तों, मैंने ये लगा दिया। अब इसकी जो दो तार बाहर निकली है इसको आपने देखना है। जो लाल होता है वो प्लस होता है, जो या सफ़ेद होता है या बाज़ दफ़ा पीला होता है, ये माइनस होता है। फिर मैं इसके ऊपर अच्छी तरह सोल्डिंग करता हूँ। दोस्तों, सोल्डिंग हो गई, अब इसकी टेस्टिंग की बारी आ जाती है। ये देखो जी, हमारा बल्ब ओके हो चुका है। अगर वीडियो अच्छी लगी तो इसे लाइक करना, शेयर करना।